आज हम बनाएंगे इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा, जो सिर्फ हमें इस टाइम मतलब कि कोरोना के टाइम पर ही नहीं पर मामूली सर्दी ज़ुकाम होने पर ये राहत देगा। और काढ़ा मतलब ऐसा मत समझिए इट्स यक, बट इट्स टेस्टी। सो प्लीज़ काढ़े की इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और फैमिली में छोटे से लेकर बड़े तक सभी को डेली में एक बार ये काढ़ा ज़रूर दें। ये आपको सर्दी और ज़ुकाम में राहत देगा। हेलो गॉर्जियस पीपल, वेलकम टू माय चैनल। आई एम पायल राठवा। अगर आपको आज की मेरी काढ़े की रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लें और पास में रहे बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। काढ़ा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है गिलोय। मैं यहाँ पर काढ़ा 3 जनों के लिए बना रही हूँ, तो मैं यहाँ पर 3 टुकड़े लिए हैं। वैसे तो अगर आप सुबह काढ़ा पीते हैं तो रात में गिलोय को हल्का सा ऐसे कूट दें और फिर इसे भिगो दें, या तो बनाने के 1 घंटे के पहले ही भिगो दें, तो इसका फ्लेवर अच्छा पानी में आ जाएगा। पर आज मैं यहाँ पर इसे डायरेक्ट ही यूज़ करने वाली हूँ। इसके साथ मैंने यहाँ पर लिया है काली मिर्च के दाने, 10 से 12 काली मिर्च है। लवंग ली है 5 से 6 जितनी। साथ में ले लिया है 2 टुकड़े दालचीनी के, जो 1-1 इंच के साइज़ के हैं। 3 इलायची और सारे टेस्ट को बैलेंस करने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 1 चम्मच जितना देसी गुड़। गुड़ में भी इम्यूनिटी बूस्टर प्रॉपर्टी रहती है, तो थोड़ा सा गुड़ ज़रूर यूज़ करें और ज़्यादातर प्रीफर करें कि ऑर्गेनिक गुड़ ही यूज़ करें। और गुड़ वाला बनाया हुआ काढ़ा बच्चों को बहुत ही अच्छा लगता है, तो बच्चों के लिए बना रहे हो तो गुड़ का ज़रूर उपयोग करें। साथ में हम ले लेंगे हल्दी पाउडर। और हाँ, मैंने यहाँ पर अदरक भी यूज़ किया है, पर इंग्रेडिएंट की क्लिप में मैं दिखाना भूल गई हूँ, तो अदरक 1 इंच का टुकड़ा ज़रूर यूज़ करें। तो अब काढ़ा बना लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर बर्तन ले लिया है, इसमें हम पानी डाल देंगे। मैं यहाँ पर 4 हाफ ग्लास पानी ले रही हूँ और आप जितने लोगों का काढ़ा बना रहे हो उससे 1 ग्लास यानी कि 1 माप ज़्यादा पानी यूज़ करें। मैं यहाँ पर 3 जनों के लिए बना रही हूँ, तो मैं 4 ग्लास का मेज़रमेंट लूँगी। गैस की फ्लेम हम ऑन कर देंगे। अब इसे उबलने दें, तब तक हम गिलोय को हल्का सा कूट लेते हैं। तो एक दस्ता ले लें, उसमें गिलोय के टुकड़े डाल दें और इस टुकड़े को तब तक कूटें जब तक ये हल्का सा अलग ना हो जाए तब तक। तो ये देखिए, इसे मैंने हल्का सा कूट लिया है। अब गरम करे हुए पानी में इसे हम डाल देंगे। अब वापस उसी दस्ते में हम डाल देंगे दूसरी सारी चीज़ें, जैसे कि काली मिर्च, लवंग, दालचीनी, इलायची और अदरक का टुकड़ा 1 इंच जितना। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से कूट लेंगे। आप यहाँ पर अदरक की जगह सूंठ का भी यूज़ कर सकते हो। ये देखिए, ऐसा कुटाया हमने, जैसे कि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये दरदरा मसाला तैयार हो चुका है। अब हम उबलते हुए पानी में इसे भी डाल देंगे। तो ये 2 चम्मच जितना हमारा मसाला तैयार हो चुका है। साथ ही में डाल देंगे 1/4 चम्मच जितनी हल्दी पाउडर, या तो 2 चुटकी जितनी हल्दी पाउडर डाल दें और मीडियम फ्लेम पर 6 से 7 मिनट तक इसे हम उबलने देंगे। ये इतना उबलेगा तभी हमारे मसाले के फ्लेवर सारे पानी में अच्छे से छोड़ सकेगा। आप यहाँ पर तुलसी भी डाल सकते हो। 6 से 7 मिनट के बाद हम देखेंगे कि ये अच्छे से उबल चुका है, मतलब कि थोड़ा सा पानी कम हो चुका है।
अब इसी टाइम पर हम डाल देंगे गुड़, 1 चम्मच जितना, और गुड़ को भी हम 1 मिनट तक उबलने के लिए छोड़ देंगे। तब तक गुड़ पानी में अच्छे से गल जाएगा। तो ये देखिए गुड़ अच्छे से गल चुका है और आप देख सकते हैं कि पानी उबल कर भी कम हो चुका है। तो अब हम इसे गर्मा गर्म ही सर्व करेंगे। ये देखिए इसे मैं निकाल रही हूँ। आप इसे गर्मा गर्म ही सर्व करें और जैसे कि हम चाय की चुस्की लेते हैं ना, वैसे ही आप इसे छोटे छोटे सिप में लेकर पिए, तो इस काढ़े का अच्छा रिजल्ट आएगा आपको। दिन में 1 बार आप इस काढ़े को ज़रूर बनाकर पिए और ये इतना बुरा भी नहीं लगता है जैसा मुंह बनाते हैं वैसा। तो हेल्दी रहना है तो इस काढ़े को डेली लाइफ में आप ज़रूर इंक्लूड करें। और आज की रेसिपी आप अपने फ्रेंड और फैमिली मेम्बर्स को हेल्दी रखने के लिए आप इसे शेयर ज़रूर करें। आई होप आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो और ज़्यादातर हेल्पफुल लगी हो। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि काढ़े की रेसिपी आपको कैसी लगी।